तो इस इमरजेंसी लाइट की वजह से मेरे सर में दर्द होने लगा। तो चलिए बताता हूँ। तो दुकान पे इतनी सारी इमरजेंसी लाइट रिपेयर होने के लिए आई थी, जिसमें हमें सबसे पहले इस लाइट को रिपेयर करना है। लाइट को जलाकर देखा था, अच्छी तरह से जल रहा था, पर गाइस बैकअप नहीं दे रहा था, क्योंकि इसमें छोटी सी बैटरी लगी थी और इसमें हमको 2 एम्पियर की बैटरी लगानी है। बैटरी में अच्छी तरह से कनेक्शन करने के बाद लाइट में लगाते हैं, पूरी तरह से ओके हो जाता है। चलो अब दूसरी लाइट रिपेयर करते हैं। तभी हम इस टार्च को रिपेयर करते हैं, जो कि जल नहीं रहा था। सबसे पहले टार्च को अच्छी तरह से खोल लेंगे तो देखा इसका बैटरी का कनेक्शन छटका हुआ था, और कनेक्शन को अच्छी तरह से जोड़ने के बाद हमारा टार्च पूरी तरह से ओके हो जाता है। तभी ये लाइट रिपेयर होने के लिए आती है, जिसका सोलर पैनल तो खुल रहा था पर पूरी बॉडी अच्छी तरह से नहीं खुल रहा था। काफी देर मेहनत किया तो मेरे सर में दर्द होने लगा, जिसे मैं बाद में रिपेयर करूंगा।